तो भाई जय श्री राम सब ने। और भाई सारे बढ़िया। तो भाई आज पहुंच गए एक रिव्यू करने और नए रिव्यू के साथ। अपन एक नया सौदा मंगाया भाई आज। तो बताओ क्या सौदा है वो। ठीक से अभी अभी आया है वो। आना तो भाई काल था पर आज आ गया हो। छोटा है प्रोडक्ट से घना बड़ा को नहीं, पर इसका फ़र्क इतना पड़ेगा बहुत ज़्यादा। दिखाओ आपने खोल गए। 1 मिनट रुको, 1 मिनट रुको, दिखाते हैं आपको। तो देखिए देखिए भाई साहब क्या है ये है भाई टर्बो साउंड विशल ट्रैक्टर के लिए। अपना ट्रैक्टर में जब अपन जाली डलवाई थी उसके में डालन खतर डलती है अंदर। और डालेंगे इसको, बढ़िया रिव्यू देंगे इसका। दिखाते हैं आपको। 1 मिनट आपको निकाल के दिखाता हूँ मैं। 1 मिनट रुको। यह भाई विशल है, देख सकते हो। इसके अंदर सिट्टी है ये। जैसे ऊपर एक कट लग रहा, यहाँ से आवाज़, जैसे इसके अंदर आवाज़ आएगी तो यहाँ से करेगा, सिट्टी बजेगी। और ये भाई साइलेंसर में ऊपर वाली साइड लगेगा। टाइट नट है भाई, बिल्कुल टाइट। अरे भाई इसको कसने के लिए ये एलन की है। अरे छोटा पेच है इसके अंदर, देखो। ये पता नहीं कहाँ लगता है छोटे वाला पेच, इसका नहीं पता लगा अभी तो भाई। ओ ये रहा इधर। ये भाई छिट्टी ने रोकना आता है। तो छिट्टी ने रोकना, जो छिट्टी निकल भी जाए ना निकल जाए भाई। ये छिट्टी ने रोकना खतर है पेज। तो जित सेट करनी है भाई उठे, ऐसा कुछ प्रोग्राम है इसका। 1 मिनट बजा कर दिखावा आपने। ठीक से भाई ट्रैक्टर पर लगाओगे जब दिखाओगे आपने और बताएंगे कैसा क्या है। रिव्यू दे जरूर देंगे इसका।